নমস্কাৰ, ডিৱাই ট্ৰেফিক ছাইভৰ আজিৰ বিশেষ অনুষ্ঠানটিলৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো। ষ্টুডিঅত মই মনীষা। আমি সকলোৱে জানো, গ্ৰেজুৱেচন কৰি থকা অৱস্থাত বা কমপ্লিট হোৱাৰ পিছতেই আমি বিভিন্ন ধৰণৰ পৰিকল্পনা কৰো, কেৰিয়াৰ ৱাইজ আমি চিন্তা কৰো কি ধৰণৰ পৰীক্ষাত আমি অৱতীৰ্ণ হ'ব লাগিব। বিশেষকৈ এই সময়ছোৱাতেই চিভিল ছাৰ্ভিচৰ বাবে বহু লোকেই সাজু হ'বলৈ ইচ্ছা প্ৰকাশ কৰে। কিন্তু চাওক, বৰ্তমানৰ এই সময় আৰু এক বিশেষ ছাৰ্ভে আমি চলাইছিলো সমগ্ৰ ৰাজ্যত। বিশেষকৈ আজিৰ তাৰিখত যিসমূহ কোচিং দিয়া চেণ্টাৰ আছে এ পি এছ চি বা ইউ পি এছ চিৰ বাবে, ৰাজ্যত থকা সেই চেণ্টাৰসমূহ কিমান সফল, তাৰ মাজত কিমান চেণ্টাৰত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰি কিমান সফল হৈছে আজিৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল, আৰু সেই ছাৰ্ভেত ইতিমধ্যে আমি বিশেষ কেইটামান নাম লাভ কৰিছো। আৰু শীৰ্ষস্থানত থকা সেই বিশেষ চেণ্টাৰটোৱেই হৈছে ফাদ্ৰা আই এছ একাডেমী। যোৱা দুটা বছৰ যদি ফলাফল আমি চাওঁ এই বিশেষ কোচিং চেণ্টাৰটোৰ, সেই ফলাফল আপোনালোকে দেখিলে আচৰিত মানিব, কাৰণ বহু ছাত্ৰ ছাত্ৰী সফল হৈ এই দুটা বছৰত ইতিমধ্যে ওলাই গৈছে, তেওঁলোক ইতিমধ্যে বিভিন্ন কৰ্মক্ষেত্ৰত যোগদানো দিছে। সেইকাৰণে আজি এই বিশেষ অনুষ্ঠানত ফাদ্ৰা আই এছ একাডেমীৰ আমি কিছুসংখ্যক কৰ্তৃপক্ষ বা তেওঁলোকৰ ইনষ্ট্ৰাক্টৰ ফেকাল্টিক আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছো। আৰু ডিৱাই 365ৰ আজি বিশেষ অনুষ্ঠানৰ প্ৰথম খণ্ডটিত আমন্ত্ৰণ জনাই আনিছো ফাদ্ৰা আই এছ একাডেমীৰ সেগৰাকী ছিনিয়ৰ মষ্ট ইনষ্ট্ৰাক্টৰ মিষ্টাৰ জেম ছিলভাৰাজক। আমি যদি তেওঁৰ বিষয়ে কিছু কথা ব্যক্ত কৰিবলৈ যাওঁ, আমি ক'ব পাৰো তেওঁ ইতিমধ্যে পুনে আৰু মাদ্ৰাছ ইউনিভাৰ্চিটিৰ পৰা ফিলছফি আৰু ইকনমিক্স বিষয়ত তেওঁ ইতিমধ্যে মাষ্টাৰ ডিগ্ৰী কমপ্লিট কৰিছিল। তাৰ পিছত তেওঁ আই এছ একাডেমীৰ সৈতে বা এনেকুৱা ধৰণৰ শিক্ষা প্ৰতিষ্ঠানৰ সৈতে বহু বছৰ ধৰি জড়িত হৈ আছে আৰু ইতিমধ্যে কেইবাটাও তেওঁ আৰ্টিকল লিখি উলিয়াইছে চিভিল ছাৰ্ভিচৰ বাবে। ইকনমিক্স বিষয়ৰ ওপৰতে তেওঁক ইতিমধ্যে কিতাপো প্ৰস্তুত কৰি উলিয়াইছে। গতিকে তেনে এজন ব্যক্তিক আজি এই অনুষ্ঠানত আমন্ত্ৰণ জনাবলৈ পাই যথেষ্ট গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছো। আমি পলম নকৰো, এই সম্পূৰ্ণ ক্লাছৰুম এতিয়া তেওঁক এৰি দিবলৈ বিচাৰিছো। তেওঁলোকে আপোনালোক সাজু হওক তেওঁৰ জৰিয়তে ইকনমিক্স বিষয়ৰ ওপৰত কিছু কথা জানিবলৈ। Economics as a first class in the series of studies. मैं आप लोग को आज सभी स्टूडेंट्स को जो एपीएससी के लिए यूपीएससी के लिए एस्पायर कर रहे, आज इकोनॉमिक्स का टॉपिक हम स्टडी करने वाले। तो पहला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे फिस्कल पॉलिसी, क्योंकि एपीएससी यूपीएससी एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन एक टॉपिक के ऊपर आता है, वो जो टॉपिक है फिस्कल पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी का रिलेटेड टॉपिक्स अंदर के अंदर होता है बजट एनालिसिस। So today we are going to study the concept of fiscal policy. Now the entire study of fiscal policy, ये जो इसमें छोटा छोटा details आता है वो सब ये book में दिया है, Economics for Civil Services for UPSC and APSC. ये जो book है इसका दो author है, एक मैं खुद हूं James Selvaraj और दूसरा है Professor Purabi Barali. Professor Purabi Barali Guwahati Commerce College में Economics पढ़ा रहे हैं. So this book will give you all the information that you require for economics preparation for APSC and UPSC. This book will be soon available in the market. By May you will get the book ready for your reference. So today I am going to explain to you an important chapter from this book, that is fiscal policy. So let us look at the concept of fiscal policy. Fiscal policy kya hota hai? Fiscal policy hamesha ek government ka policy hota hai, लेकिन गवर्नमेंट का पॉलिसी किसके ऊपर? क्योंकि ट्रेड पॉलिसी होता है, एग्रीकल्चरल पॉलिसी होता है, पॉपुलेशन पॉलिसी होता है, सब गवर्नमेंट का ही पॉलिसी है। लेकिन जब हम बोलते हैं फिस्कल पॉलिसी, दिस इज रिलेटेड टू द फाइनेंस ऑफ द गवर्नमेंट। सो जब हम फिस्कल पॉलिसी बोलते हैं, दिस पॉलिसी बेसिकली डील्स विद द पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट विथ रिगार्ड टू द फाइनेंस ऑफ द गवर्नमेंट। तो ये जो पॉलिसी है इसका थ्री इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। द फर्स्ट पार्ट इज द पब्लिक रेवेन्यू पॉलिसी। दिस पॉलिसी डील्स विथ गवर्नमेंट को कहां से फाइनेंस मिलता है, मतलब रेवेन्यू कहां से मिलता है। द सेकेंड पार्ट ऑफ द फिस्कल पॉलिसी इज द एक्सपेंडिचर पॉलिसी, मतलब कहां कहां गवर्नमेंट का या सरकार का खर्चा होता है, हाउ द गवर्नमेंट स्पेंड्स इट्स मनी। द थर्ड पार्ट ऑफ फिस्कल पॉलिसी इज द बोरोविंग पॉलिसी। सो टूडे वी विल स्टडी ऑल द थ्री पॉलिसी, सो द थ्री इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ फिस्कल पॉलिसी। इसके बाद आपको समझ में आएगा फिस्कल पॉलिसी को कैसा स्टडी करना है, एग्जाम के लिए इसको कैसा प्रिपेयर करना है। सो लेट अस लुक एट द फर्स्ट वन। पहला जो कंपोनेंट है फिस्कल पॉलिसी का, दैट इज द रेवेन्यू पॉलिसी। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रेवेन्यू? रेवेन्यू इज द इनकम टू द गवर्नमेंट, बोथ सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज द स्टेट गवर्नमेंट। जब हम फिस्कल पॉलिसी को एनालाइज करते हैं, टूडे वी आर लुकिंग एट द फिस्कल पॉलिसी फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट पॉइंट ऑफ व्यू। ये जो कॉन्सेप्ट से ये स्टेट गवर्नमेंट को भी अप्लाई हो सकता है। तो लेट अस लुक एट द फर्स्ट पार्ट। फिस्कल पॉलिसी में
रेवेन्यू पॉलिसी का दो पार्ट्स होता है। गवर्नमेंट को जो इनकम मिलता है, जो रेवेन्यू मिलता है, वो रेवेन्यू को दो टाइप में हम क्लासिफाई करते हैं। पहला टॉपिक होता है रेवेन्यू रिसीट, दूसरा होता है कैपिटल रिसीट। सो दीज आर द टू डिविजन्स ऑफ रेवेन्यू ऑफ द गवर्नमेंट। सो इफ यू लुक एट द नेक्स्ट स्लाइड यू विल सी हियर रेवेन्यू रिसीट ऑफ द गवर्नमेंट इज डिवाइडेड अगेन इंटू टू पार्ट्स। पहला होता है गवर्नमेंट गेट्स ऑल द रेवेन्यू या इनकम फ्रॉम वन सोर्स दैट इज कॉल्ड टैक्स रेवेन्यू। दूसरा गवर्नमेंट का एक सोर्स होता है दैट इज नॉन टैक्स रेवेन्यू। सो टैक्स रेवेन्यू इज द मेजर सोर्स ऑफ इनकम फॉर द गवर्नमेंट। तो टैक्स में दो टाइप का टैक्स होता है। तो एपीएससी यूपीएससी जो ऑफिसर्स लेवल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप लोग को ये बेसिक इन्फॉर्मेशन एकदम क्लियर होना चाहिए। सो टैक्स में पहला होता है डायरेक्ट टैक्स एंड द सेकेंड इज द इनडायरेक्ट टैक्स। फॉर एग्जाम्पल यू हैव अ कॉर्पोरेट इनकम टैक्स या योर पर्सनल इनकम टैक्स या योर प्रॉपर्टी टैक्स, दे ऑल कम अंडर डायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स सबको पता ही होगा शायद, वी हैव नो अबाउट जीएसटी, द गुड्स एंड सर्विसेस टैक्स। द जीएसटी इज द इनडायरेक्ट टैक्स विच इंक्लूड्स सो मेनी अदर टैक्सेस, फॉर एग्जाम्पल एक्साइज ड्यूटी, कस्टम्स एक्सेट्रा। नॉन टैक्स रेवेन्यू क्या होता है? दिस इज अनदर सोर्स ऑफ इनकम टू द गवर्नमेंट। इन दिस नॉन सोर्स इनकम द गवर्नमेंट बेसिकली गेट्स द इनकम फ्रॉम अदर देन सोर्स ऑफ द टैक्सेस। द गवर्नमेंट का दूसरा जो सोर्स ऑफ इनकम है वो है नॉन टैक्स रेवेन्यू। नॉन टैक्स रेवेन्यू क्या होता है? गवर्नमेंट को जो पैसा मिलता है दैट इज कमिंग फ्रॉम एनी अदर सोर्स देन टैक्सेस। फॉर एग्जाम्पल वी हैव फीस कलेक्टेड फॉर वेरियस गवर्नमेंट सर्विसेस, और गवर्नमेंट को अलग अलग सोर्स से वैसा मिल जाता है। सो इफ यू लुक एट दैट, फाइन्स कलेक्टेड, गवर्नमेंट्स डिविडेंड इनकम, इंटरेस्ट ऑन वेरियस लोन गिवन बाय गवर्नमेंट एंड गिफ्ट्स या ग्रांट रिसीव्ड बाय गवर्नमेंट फ्रॉम अदर सोर्सेस। तो ये सब सोर्स क्या होता है? नॉन टैक्स रेवेन्यू इनकम फॉर द गवर्नमेंट। सो बेसिकली द इनकम ऑफ द गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट को इनकम कहां से मिलता है, वी हैव गॉट टू मेजर सोर्सेस ऑफ इनकम फॉर द गवर्नमेंट। इन द नेक्स्ट स्लाइड वी विल सी द इनकम सोर्सेस ऑफ द गवर्नमेंट फ्रॉम द इनकम टैक्स। सो ये इंपॉर्टेंट है एपीएससी यूपीएससी एग्जाम के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट ने इस साल एक नया सिस्टम लाया है 1 अप्रैल से। इस सिस्टम से अभी क्या होगा, वी हैव टू डिफरेंट सिस्टम्स ऑफ टैक्सिंग। सो पीपल कैन आइदर चूज फॉर द एग्जिस्टिंग सिस्टम या दे कैन गो फॉर अ न्यू सिस्टम, दैट इज द न्यू स्लैब। तो ये नया स्लैब सिस्टम में क्या होता है, एक्स्ट्रा स्लैब बनाया गया है और टैक्स रेट भी कम किया गया। तो इसके वजह से पीपल हैव द बेनिफिट ऑफ चूजिंग वेदर दे वॉन्ट टू गो फॉर अ न्यू टैक्स सिस्टम या एग्जिस्टिंग सिस्टम। इसमें एक ध्यान रखना चाहिए, अगर लोग नया टैक्स सिस्टम में शिफ्ट करेंगे सो दे कैनॉट एबल टू अवेल ऑफ एनी ऑफ द एग्जम्पशंस गिवन अंडर अर्लियर टैक्स सिस्टम। सो दिस इज वन चेंज डन इन द फिस्कल पॉलिसी। इफ यू मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन वी विल सी दैट द सेकेंड पार्ट ऑफ सोर्स ऑफ इनकम, गवर्नमेंट का इनकम कहां से मिलता है, दैट इज द कैपिटल रिसीट। नाउ व्हाट इज द कैपिटल रिसीट, स्टूडेंट शुड अंडरस्टैंड दिस पार्ट वेरी क्लियरली। कैपिटल रिसीट क्या होता है? दिस इज द रिसीट विच आइदर इंक्रीजेस द लायबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट। इसका मतलब क्या है? जब सरकार किसी देश से या देश के अंदर लोगों से मनी मार्केट कैपिटल मार्केट से लोन लेते हैं, गवर्नमेंट का लायबिलिटी बढ़ जाता है। सो वन ऑफ द डेफिनेशंस ऑफ कैपिटल रिसीट इज इट इंक्रीजेस द लायबिलिटी। दूसरा क्या होता है? इट रिड्यूसेस द असेट ऑफ द गवर्नमेंट। इसका मतलब क्या है? व्हेन गवर्नमेंट सेल्स गवर्नमेंट कंपनीज, फॉर एग्जाम्पल अगर गवर्नमेंट ने एयर इंडिया को सेल किया तो क्या होता है, गवर्नमेंट को इसमें तो पैसा मिलेगा लेकिन असेट ऑफ द गवर्नमेंट विल बी रिड्यूस्ड। सो बाय डेफिनेशन कैपिटल रिसीट इज वन विच आइदर इंक्रीजेस द लायबिलिटी या इट रिड्यूसेस द असेट। तो ऐसा कैटेगरी में थ्री इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम फॉर द गवर्नमेंट। फर्स्ट इज द रिकवरी ऑफ लोन्स, सेकेंड प्रोसीड्स फ्रॉम डिसइन्वेस्टमेंट एंड थर्ड इज द बोरोविंग। बोरोविंग सचमुच में ये इनकम नहीं है बिकॉज दिस इज अ लायबिलिटी। सो दीज टू सोर्सेस, वन इज द रेवेन्यू रिसीट, अदर वन इज द कैपिटल रिसीट विच इज कॉल्ड द इनकम फॉर द गवर्नमेंट। इफ यू लुक एट द नेक्स्ट वन यू कैन सी क्लियरली दिस इज गिवन इन द बजट। सब स्टूडेंट बजट डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं, ये सब बजट डॉक्यूमेंट्स में अवेलेबल है। तो आप देखिए
रेवेन्यू रिसीट गवर्नमेंट का प्रोजेक्शन दिया है फॉर 2021 को, इट इज ऑलमोस्ट क्लोज टू 21 लाख, एंड कैपिटल रिसीट्स इज रफली अबाउट 10 लाख करोड़। सो दिस इज द इनकम फॉर द गवर्नमेंट। सो वी क्लासिफाई द गवर्नमेंट इनकम इनटू टू कैटेगरीज, दैट इज रेवेन्यू रिसीट एंड द कैपिटल रिसीट। सो लेट अस गो टू द नेक्स्ट वन। इफ यू सी हियर दिस पाई डायग्राम, मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि यू शुड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द सोर्सेस, हाउ डू यू डिवाइड द कंपोनेंट्स ऑफ इनकम टू द गवर्नमेंट। सो इफ यू लुक एट इट, कॉर्पोरेशन टैक्स, दिस इज द हाईएस्ट सोर्स ऑफ इनकम टू द गवर्नमेंट इन द लास्ट मेनी ईयर्स। उसके बाद आता है पर्सनल इनकम टैक्स, देन कस्टम्स, देन यूनियन एक्साइज ड्यूटी, एंड जीएसटी प्रोजेक्टेड टू हैव 18% ऑफ सोर्स रेवेन्यू फॉर गवर्नमेंट, एंड देन यू हैव द नॉन टैक्स रेवेन्यू। अगर आप ध्यान में रखेंगे, जो हमने डिविजन किया था रेवेन्यू रिसीट कैपिटल रिसीट, कॉर्पोरेशन टैक्स, इनकम टैक्स, कस्टम्स, ये सब आता है रेवेन्यू अंडर द टैक्स, दैट इज द टैक्स रेवेन्यू। दिस इज द नॉन टैक्स रेवेन्यू। कैपिटल रिसीट क्या होता है? दिस वन, नॉन डेट कैपिटल रिसीट एज वेल एज द अदर वन, दैट इज द बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटी। लेट अस मूव टू द नेक्स्ट वन। फ्रॉम दिस वॉट एवर अभी तक हमने जो पढ़ा है उसमें कैसा क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि हर बार स्टूडेंट्स यही पूछते हैं, सर फिस्कल पॉलिसी में क्या क्वेश्चन आता है या बजट के ऊपर क्या क्वेश्चन आ सकता है। अगर आप देखिए एपीएससी 2015 में क्वेश्चन आया था, विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। अगर आपको अभी पुराना पाई डायग्राम याद है तो हम उसी में बता सकते द आंसर शुड बी इनकम टैक्स। द नेक्स्ट वन, इफ यू सी एपीएससी 2014 में ऐसा क्वेश्चन आया था, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अर्न्स मैक्सिमम रेवेन्यू फ्रॉम विच सोर्स। अभी इसमें देखिए इनकम टैक्स भी है, कॉर्पोरेशन टैक्स भी है, तो इस दोनों में देखिए ज्यादा क्या है, इनकम टैक्स तो कम है, कॉर्पोरेशन टैक्स ज्यादा है, तो इसका आंसर होना चाहिए कॉर्पोरेट इनकम टैक्स। सो बेसिकली द आंसर वुड बी वेरी इजी अगर आप थोड़ा ध्यान से एग्जाम में आंसर को दे सकते हैं। सो वेरी सिंपल, कॉर्पोरेट टैक्स इज द आंसर। लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन। द सेकेंड कॉम्पोनेंट ऑफ फिस्कल पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी का दूसरा इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट होता है पब्लिक एक्सपेंडिचर पॉलिसी। इसमें क्या होता है, सरकार का जो एक्सपेंडिचर होता है उसको कैसा क्लासिफाई करेंगे, गवर्नमेंट का एक्सपेंस कहां कहां होता है और कैसा होता है। नाउ द प्रोसीजर इज दैट गवर्नमेंट इसको दो तरह से क्लासिफाई करते हैं, वन इज कॉल्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, अदर वन इज कॉल्ड कैपिटल एक्सपेंडिचर। सो लेट अस लुक एट द डिटेल्स ऑफ दिस। इन द नेक्स्ट वन यू विल सी द नेक्स्ट स्लाइड, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। व्हाट इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है उसके द्वारा गवर्नमेंट का कुछ असेट नहीं बनता है, इट इज जस्ट एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का इनकर करना पड़ता है टू रन द डे टू डे एक्टिविटीज ऑफ द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स। तो द डेफिनेशन आप देखिए, अगर ब्रॉडली स्पीकिंग एक्सपेंडिचर विच डज नॉट रिजल्ट इन द क्रिएशन ऑफ असेट्स, मतलब गवर्नमेंट को कुछ इसमें असेट निर्माण नहीं होता है, या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ऐसा भी हम डिफाइन करते हैं, दिस इज फॉर द रेगुलर रनिंग ऑफ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स। नाउ व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज दिस, दिस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इज यूजुअली अनप्रोडक्टिव इन जनरल। इट इज अंडरस्टूड दैट इसके द्वारा कुछ प्रोडक्टिविटी नहीं होता है, मतलब असेट क्रिएट नहीं होता है। The next one is the capital expenditure. Capital expenditure में क्या है, It creates assets for the government. मतलब क्या है, government ने अगर road बना दिया, क्या कुछ building बना दिया, या bridges construct किया, क्या कुछ equipment purchase किया, इसके द्वारा क्या होता है, government is creating capital asset. तो ऐसा जो expenditure government का होता है, that is what we call capital expenditure. Now this capital expenditure is usually considered to be productive. तो एक important point ध्यान में रखना है, revenue expenditure is in a way unproductive और capital expenditure जो होता है वो productive होता है। Let us go to the next one. मैंने ये chart ऐसा बनाया कि आप लोग को समझ में आने से easy होगा। Now look at this revenue and capital. हर students को ये याद रखना पड़ेगा ये दोनों category, क्योंकि exam में इसके ऊपर questions आता है। सो रेवेन्यू में क्या क्या कैटेगरीज आता है, गवर्नमेंट सर्वेंट का सैलरी, या गवर्नमेंट ने जो इंटरेस्ट पे किया है,
या सब्सिडी दिया है, फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया है, या ट्रांसफर पेमेंट लाइक स्कॉलरशिप दिया, पेंशन दिया, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया, वो सब कैटेगरी आता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में. कैपिटल एक्सपेंडिचर में जो ऐसा आपको एक्सप्लेन किया था, यू हैव कंस्ट्रक्शन ऑफ लाइक बिल्डिंग्स और परचेस ऑफ लैंड, मशीनरी, इक्विपमेंट, या गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स, गवर्नमेंट कंपनीज का जो शेयर्स होता है, या लोन्स गिवन टू यूनियन या स्टेट गवर्नमेंट या एनी कॉरपोरेशन. तो ये कैटेगरी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा एग्जाम में. दिस विल बी वेरी वेरी यूजफुल टू यू. लेट्स गो एंड सी सम नेक्स्ट वन द क्वेश्चंस. नाउ लुक एट दिस. दिस इज द पाई डायग्राम गिवन बाय द गवर्नमेंट इन द बजट. इस पाई डायग्राम में आपको समझ में आता है गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर कैसा हो रहा है. सो इफ यू लुक एट इट, बेसिकली इंटरेस्ट पेमेंट 18%, डिफेंस या सब्सिडीज, दिस आर द वेरियस कैटेगरीज ऑन विच गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्पेंड्स मनी. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. यू विल सी जैसा रेवेन्यू का दो कैटेगरी होता है, दैट इज द रेवेन्यू रिसीट, कैपिटल रिसीट, वैसा एक्सपेंडिचर का भी दो कैटेगरी होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर. अगर आप देखिए रेवेन्यू रिसीट गवर्नमेंट का बहुत कम था, अराउंड 20, नाउ एक्सपेंडिचर इज क्वाइट हाई. कैपिटल में अबाउट 10 लाख करोड़ था, लेकिन कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत कम है. इफ यू गो टू द नेक्स्ट वन, यू विल सी देयर दीज आर द वेरियस हेडिंग्स ऑफ गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर, हाउ द गवर्नमेंट एक्चुअली स्पेंड्स मनी. लेट अस गो फर्दर एंड सी. फॉर एग्जाम यू हैव टू रिमेम्बर दिस काइंड ऑफ वेरियस हेडिंग्स ऑन विच गवर्नमेंट स्पेंड्स और गिव्स प्रायोरिटी, क्योंकि इसी टॉपिक में ऊपर आपको मेन्स में भी क्वेश्चन आ सकता है. लेट्स गो फर्दर एंड सी. देयरफॉर वी क्लासिफाई द बजट ऑफ द गवर्नमेंट इनटू टू कैटेगरीज. वन इज रेवेन्यू बजट, अदर वन इज कैपिटल बजट, एज आई एक्सप्लेन टू यू अर्लियर. नाउ लेट अस लुक एट सम क्वेश्चंस ऑन दिस. लेट्स गो फर्दर. यूपीएससी में ऐसा क्वेश्चन आया था, विच ऑफ द फॉलोइंग इज पार्ट ऑफ द कैपिटल बजट ऑफ द गवर्नमेंट. सो इफ यू लुक एट इट इन दिस ऑप्शन, एक्सपेंडिचर ऑन एक्विजिशन ऑफ एसेट्स लाइक रोड्स, बिल्डिंग, मशीनरी, येस कैपिटल बजट. लोन्स रिसीव्ड फ्रॉम फॉरेन गवर्नमेंट, येस कैपिटल बजट. लोन्स एंड एडवांसेस ग्रांटेड टू स्टेट्स, इट इज ऑल्सो कैपिटल बजट. सो दिस इज द रिसीट एंड दिस टू आर कैपिटल एक्सपेंडिचर. देयरफॉर द आंसर वुड बी ऑल थ्री, 1, 2, 3. तो ऐसा क्वेश्चंस को आंसर देने के लिए आप लोग को रेवेन्यू बजट, कैपिटल बजट डिटेल में पढ़ना पड़ेगा. लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन. सो लुक एट द बोरोविंग पॉलिसी, दैट इज द थर्ड कॉम्पोनेंट ऑफ फिस्कल पॉलिसी. सो व्हाट इज द बोरोविंग? जब गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर ज्यादा होता है, इनकम कम होता है, तो गवर्नमेंट रिक्वायर्स टू बोरो सम मनी फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेज. क्या क्या सोर्स होता है? आई हैव गिवन हियर, वन इज द इंटरनल सोर्स, अदर वन इज द एक्सटर्नल सोर्स. Internal is from RBI, the money market, that is the banking system, and capital market for long term. External from foreign governments, abhi to ye jyada nahi hota hai, lekin international institutions se borrowing hota hai. Let's go next and see. Question iske upar bhi aata hai, to APSC 2015 mein aisa question aaya tha. Deficit financing means that the government borrows from which source? So, both easy answer hai, it's borrowing from the Reserve Bank of India. Next one. गवर्नमेंट का डेट. सो द फोर्थ कॉम्पोनेंट ऑफ दैट इज व्हेन गवर्नमेंट बोरोस मनी, उसको हम कैसा रिपे करते हैं, डेट क्या होता है. डेट इज बोरोड मनी विच हैज टू बी रिपेड. अभी इसमें देखिए, दिस शोज द, इसमें हमको दिखा देता है टोटल डेट ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, और ये दिखा रहा है हमको सिर्फ एक्सटर्नल डेट, मतलब आउटसाइड डेट. नेक्स्ट स्लाइड में आपको ये दिखाई देगा क्वेश्चन. इफ यू सी हियर, गवर्नमेंट का एक्सटर्नल डेट का कंपोनेंट कैसा होता है. यूएस डॉलर है, उसके बाद रूपी डिनोमिनेटेड मसाला बॉन्ड्स भी है, और येन डिनोमिनेटेड है, एसडीआर है, और वी हैव यूरो. सो अलग अलग कंपोनेंट होता है एक्सटर्नल बोरोविंग में. नेक्स्ट स्लाइड अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको पता चलता है द क्वेश्चन यू कैन इजिली आंसर. मोस्ट ऑफ इंडिया एक्सटर्नल डेट इज ओन्ड बाय गवर्नमेंट एंटिटीज. नो, क्योंकि गवर्नमेंट का सिर्फ 19% है, बाकी सब प्राइवेट या प्राइवेट बिजनेस का बोरोविंग होता है. सो दिस ऑप्शन इज रॉन्ग. नेक्स्ट वन, ऑल ऑफ इंडिया एक्सटर्नल डेट इज डिनोमिनेटेड इन द यूएस डॉलर. नो, एस आई शोड यू द स्लाइड, अलग अलग डिनोमिनेशन हो जाता है. तो आंसर इजी होता है, नाइदर वन नॉर टू. ऐसा टेक्निकल क्वेश्चन को सिविल सर्विस एग्जाम में आंसर देने के लिए आपको थोड़ा
डिटेल भी देखना पड़ता है इसका कैसा आंसर करेंगे या कैसा एनालाइज करेंगे. लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन. सो व्हाट इज द इंस्ट्रूमेंट ऑफ फिस्कल पॉलिसी. द इंस्ट्रूमेंट ऑफ फिस्कल पॉलिसी इज द बजट. इसलिए गवर्नमेंट को जो बजट प्रिपेयर करना है दैट बजट गिव्स द पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट. नेक्स्ट स्लाइड यू विल सी व्हाट इज द बजट. इट गिव्स द रिसीट एंड एक्सपेंडिचर जैसा मैंने एक्सप्लेन किया था. एंड इस बजट को कौन प्रिपेयर करते हैं. दैट इज द डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर. ये जो सिंपल लगता है लेकिन इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है. सो लुक एट द नेक्स्ट स्लाइड. एपीएससी 2015 में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा था हु प्रिपेयर्स द बजट. दैट इज वेरी सिंपल इकोनॉमिक अफेयर्स. दैट इज द डिपार्टमेंट. नेक्स्ट वन यूपीएससी में भी ऐसा क्वेश्चन पूछा था. इफ यू सी द ऑप्शन द डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रिपरेशन ऑफ द बजट. आपको पता ही रहेगा दिस इज द रॉन्ग ऑप्शन. एंड द नो अमाउंट कैन बी विदड्रॉन फ्रॉम द कंसोलिडेटेड फंड विदाउट पार्लियामेंट अप्रूवल. येस. ऑल द डिसबर्समेंट फ्रॉम पब्लिक अकाउंट रिक्वायर्स गवर्नमेंट अप्रूवल. मतलब पार्लियामेंट का अप्रूवल. नो. सो इजी आंसर इज ट्रू. सो नाउ अगर आप देखिए जो हमने एनालाइज किया था कॉन्सेप्ट या क्वेश्चन उसके ऊपर हमको पता चलता है सिविल सर्विस को कैसा अप्रोच करना है. मेरा जो की है मैं दो की आपको बताऊंगा. फर्स्ट वन इज यू शुड हैव अ क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट. सेकेंड जो इंपॉर्टेंट है आपको थोड़ा सा डेटा भी याद रखना पड़ेगा एनालाइज करना पड़ेगा. सो दैट इज द की टू सक्सेस. Therefore, what is the way? From our academy, Badra IAS Academy, we provide every month the monthly magazine. एक मैगजीन जो है वो मेन्स आंसर के लिए मॉडल आंसर राइटिंग का स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग किया जाता है. दूसरा होता है हमारा MCQs. ऐसा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है टेक्निकल क्वेश्चन होता है उसको कैसा सॉल्व करना है उसके ऊपर हम लोग हर मंथ एक MCQ का मैगजीन निकालते हैं. उसके बाद वी ऑल्सो कंडक्ट मॉक टेस्ट. भद्रा IAS Academy में हर महीना मॉक टेस्ट किया जाता है स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग किया जाता है. और उसके बाद स्टूडेंट्स विल हैव द OMR सीट. जैसे कि जैसा सिविल सर्विस में एग्जाम में क्वेश्चन आता है वैसा ही हम स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देते हैं भद्रा IAS Academy में. नाउ मेन थिंग अगर आपको मालूम ही रहेगा इस बार गवर्नमेंट ने नया सिलेबस लाया है एपीएससी में. उस सिलेबस क्या है एपीएससी एग्जाम में असम के ऊपर एक पेपर आने वाला है उसमें 30 या 35 क्वेश्चंस मतलब 35% आपका होगा. सो यू हैव टू बेसिकली स्टडी असम इकोनॉमी असम हिस्ट्री असम पॉलिटिया असम ज्योग्राफी. इसलिए हम लोग असम ट्रिब्यून का एनालिसिस रोज देते हैं करंट अफेयर बेस्ड फॉर स्टूडेंट्स टू प्रिपेयर वेल फॉर असम पेपर. इन एडिशन हम लोग स्टूडेंट्स को अभी ऑनलाइन क्लासेस भी शुरू कर रहे हैं. सो फ्रॉम 7th of May नेक्स्ट मंथ ये ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो जाएगा. जिसको इंटरेस्ट है वो ऑनलाइन में क्लासेस करने के लिए कॉल कर सकते हैं कॉन्टेक्ट कर सकते हैं. इन एडिशन यू ऑल्सो हैव दिस बुक अवेलेबल फ्रॉम नेक्स्ट मंथ. यू कैन परचेज दिस बुक एंड इट विल बी यूजफुल फॉर यू टू प्रिपेयर योर स्टडी मटेरियल फॉर योर एग्जाम. सो विल सी यू सून इन द नेक्स्ट क्लास ऑन असम हिस्ट्री. थैंक यू. Unwanted ads.